हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। मैं फिर दोबारा से चैनल पे आया हूँ गाइस, एक नुस्खा बताने के लिए। आज आयुर्वेद के बारे में बात करते हैं, पूरा रिव्यू करेंगे। सस्ता सा नुस्खा, बहुत अच्छा जेन्युइन और घरेलू नुस्खा है और बहुत अच्छे लाभ मिलते हैं उसके। जो अपने आयुर्वेद में पढ़ते आ रहे हैं सालों से, वो आज उसके ही रिव्यू करते हैं। जो पहले ऋषि मुनियों ने जो बताए हैं अपनी अपनी किताबों में, चरक संहिता में, आयुर्वेद शास्त्र में, और उसी की ही बात करते हैं। वो क्या है, सीने में कफ का बाहर ना निकलना, यानी सीने के अंदर अंदर ही गड़गड़ाहट सी रहना, या फिर गड़गड़ की आवाज आना, घर घर की आवाज आना, या फिर बलगम का साफ ना होना, उसी के ही बारे में बात करते हैं गाइस। उस पर क्या करते हैं हम, 250 ग्राम दूध लेकर के 5 से 10 ग्राम अदरक का पाउडर लिया, उसे 10 से 15 मिनट तक उबाला। उसको उबाल के ठंडा करके उसको 24 घंटे में एक टाइम पीना है। या तो सुबह में पी लें या फिर शाम में पी लें, नाइट में 8-9 बजे के टाइम उसको पी लें। रोजाना यही काम 7 से 8 दिन लगातार करें। जितना भी अंदर का बलगम है, कफ है, जितना भी नजला है, सारा कुछ सबको साफ कर देगा। और उससे तुम्हें और जो दिक्कत है, एलर्जी प्रॉब्लम वगैरह, नजले की, दिमाग की, या फिर कानों में एलर्जी होना, इस तरीके से ये सारी एलर्जी दूर होगी और सुकून मिलेगा माइंड को, बॉडी को भी। ठीक है गाइस, अगली बार बात करते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस नुस्खे को अगर समझ में आए, अच्छा लगा, करके देखना, और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना। जय हिंद।